तो हेलो गाइस, मैं मनोज कुमार बीजापुर कर्नाटका स्टेट से। मशीन आई है आज बिहार से। देख सकते हैं वसीम अंसारी है जो जिनकी मशीन है। और इस मशीन का इशू ऐसा हो गया था कि चलते चलते मशीन पूरी तरीके से स्टक हो चुकी थी। और कल ही आई मशीन और आज यहाँ से हो रही है डिस्पैच। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, चैनल को सपोर्ट करिए। और कोई भी चीज़ लेने से पहले 10 बार सोचिएगा ये लेना है और या नहीं लेना है। थैंक यू।